दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपकी हड्डियां यानी नकल्स क्यों चटकते हैं? वेल, सम पीपल थिंक इट्स द एक्चुअल बोन्स दैट आर क्रैकिंग, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, एक्चुअल में हमारे जॉइंट्स में एक तरह का लिब्रिकेंट जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहा जाता है दैट कंटेन्स गैसेस, और जब आप अपनी उंगलियों को स्ट्रेच या बेंड करते हैं तो आप जॉइंट्स को अलग करते हैं, जो कि नेगेटिव प्रेशर पैदा करता है एंड दिस प्रेशर रैपिडली क्रिएट्स लिटिल बबल्स ऑफ गैस जो कि इवेंचुअली पॉप या डिसॉल्व हो जाते हैं, और इस अमल की वजह से ही आपके फिंगर्स ये सिग्नेचर क्रैकिंग साउंड पैदा करते हैं।